Good morning, dear students. I hope you all are safe and healthy at your home. So, as you know that we have already completed the explanation and question answers of chapter 3, safety and first aid. And in this chapter, we have learned that there are certain safety rules that one should follow to avoid any accident or mishappening. We have learned the safety rules for vehicle drivers and how can we be safe from fire. After that, we have learned about the first aid that is to be given to an injured person in certain situations. Situations like cuts, burns, fractures, snake bites and nosebleeds. So we have covered all these things in the chapter. Today, I am going to give you the worksheet. Worksheet we are doing. I have prepared some questions. So I'm going to explain the question to you and side by side I'm giving you the answers also. So as you can see, the first question is choose the correct answer. Means it's a MCQ based question. So aapko yahan se answer choose karne hai. Options diye hue hai, you have to choose the correct option. First one is you might get electric shock if you touch any electrical appliance with. आप कोई इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को टच करते हैं, किस कैसे हैंड से टच करते हैं कि आपको शॉक लग जाता है. अगर आप किसी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को टच करेंगे कैसे हैंड से कि आपको शॉक लग जाएगा. ऑप्शन ए इज़ वुडन स्केल, ऑप्शन बी इज़ वेट हैंड एंड ऑप्शन सी इज़ ड्राई हैंड. सो द करेक्ट आंसर इज़ ऑप्शन बी, वेट हैंड. गीले हाथों से कोई भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस टच करने से इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है. सेकेंड वन इज़ इन केस ऑफ बर्न अप्लाई, जब जल जाते हैं तो क्या अप्लाई करना चाहिए हमें. ऑप्शन ए ऑयल, ऑप्शन बी बैंडेज और ऑप्शन सी एंटीसेप्टिक लोशन. क्या अप्लाई करते हैं जलने पे? ऑप्शन सी एंटीसेप्टिक लोशन. थर्ड क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग डिसीज इज कॉज्ड बाय द एनिमल बाइट्स. एनिमल बाइट्स से कौन सी डिसीज होती है? स्ट्रे एनिमल्स होते हैं ना, डॉग हो गया, कैट हो गई, तो उनके बाइट करने से कौन सी डिसीज हो सकती है? ए इज स्कर्वी, बी साइफिलिस एंड सी रेबीज. सो इट्स सी रेबीज. Now question number 4th is which of the following is an unsafe practice. कौन सी unsafe practice है? A crossing the road by using zebra crossing, B crossing the road carelessly, C before crossing the road we should look at both sides of the road. So option A and option C is a safe practice. जब भी हमें road cross करनी है तो हमें zebra crossing का use करना है and we have to look at both sides of the road. Road cross करने से पहले हमें अपने left देखना है, right देखना है और कोई vehicle नहीं आ रहा है तभी हमें road cross करनी है. So और B option क्या है? Crossing the road carelessly. So it's the correct option. It's ये वाली जो आपका point है, it's an unsafe practice. हमें कभी भी carelessly road cross नहीं करना चाहिए. So coming to question number 2, which is unscramble the words given in the bracket to fill the blanks. First alphabet of the word is written in capital letter. Fill in the blanks दिया हुआ है और इसमें आपको जो blank में fill करना है वो word भी दिया गया है, but the word is in jumbled form. Jumbled form में दिया गया है word. जो first letter है that is in the capital word. So the first is fire caused by the electricity should never be put out by. इलेक्ट्रिसिटी से जो आग लगती है वो कभी भी हमें किससे नहीं बुझानी चाहिए. सो द आंसर इज, अगर आप इस वर्ड को जंबल करेंगे तो क्या बनेगा? इट्स द वाटर. वाटर से कभी भी हमें इलेक्ट्रिसिटी से लगी हुई फायर को नहीं बुझाना चाहिए. सेकेंड इज इन केस ऑफ अ बर्न डू नॉट प्रिक दी. अगर आप जल जाते हैं तो हमें क्या प्रिक नहीं करना चाहिए? वर्ड को जंबल करिए, कोशिश करिए वर्ड को जंबल करने की. व्हाट इज़ द वर्ड? द वर्ड इज ब्लिस्टर. ब्लिस्टर क्या होता है? ब्लिस्टर इज जब भी हम जल जाते हैं तो जो स्वेलिंग हो जाती है और उस स्वेलिंग में फ्लूइड फिल हो जाता है. जलने पर कभी भी हमें उसे प्रिक नहीं करना चाहिए, सो उसे ब्लिस्टर कहते हैं.
third is the first help given to an injured person before a doctor arrives is called. कोई भी जो फर्स्ट हेल्प आप किसी इंजर्ड पर्सन को डॉक्टर के आने से पहले देते हैं उसे क्या कहते हैं. नाउ इफ़ यू जंबल दिस वर्ड, इफ़ यू अनस्क्रैम्बल इट, इट विल बिकम फर्स्ट एड. फर्स्ट एड कहते हैं डॉक्टर के आने से पहले जो मेडिकल हेल्प आप किसी इंजर्ड पर्सन को देंगे, दैट इज़ कॉल्ड द फर्स्ट एड. फोर्थ, अ डैश कैन बी यूज्ड टू सपोर्ट द ब्रोकन बोन. फ्रैक्चर होने के केस में या बोन के ब्रेक होने के केस में सपोर्ट के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, इट्स द स्प्लिंट. स्प्लिंट का यूज़ करते हैं हम, जंबल करेंगे आप तो ये स्प्लिंट बनेगा. फिफ्थ इज़ स्मॉल फायर्स कैन बी पुट आउट यूजिंग डैश. जो स्मॉल फायर लगती हैं वो आप कैसे बुझा सकते हैं. अगर बहुत लार्ज स्केल पे फायर लगी है तो वी हैव टू कॉल दी फायर एम्बुलेंस, फायर ब्रिगेड को कॉल करना चाहिए हमें. बट अगर स्मॉल फायर लगी है तो वी कैन पुट इट बाय फायर एक्सटिंग्विशर. एक्सटिंग्विशर, द स्पेस इज़ नॉट देयर, यू कैन चेक द स्पेलिंग फ्रॉम दी बुक. तो आप बुक से चेक कर लेंगे. आंसर्स मैंने आपको बता दिए हैं. डू दिस वर्कशीट इन योर कॉपी वेरी नीटली. ओके, आई होप द होल वर्कशीट इज़ क्लियर टू यू, आंसर्स ऑफ दिस इज़ क्लियर टू यू. स्टिल यू आर हैविंग एनी डाउट, देन यू कैन वॉच द वीडियो अगेन एंड यू कैन आस्क मी इन द लाइव क्लास. सो दिस इज़ ऑल फॉर टुडेज़ क्लास. थैंक यू एंड हैव अ वेरी नाइस डे.